हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपके मोबाइल के जो स्पीकर है उसके बारे में। आपके मोबाइल का जो मेन स्पीकर है जिससे आप रिंगटोन बजता है, जिससे आप गाना सुनते हो, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। इसमें एक प्रॉब्लम आता है जो आप कभी ना कभी फेस करने वाले हो। आप कोई भी सॉन्ग प्ले करते हो, म्यूज़िक प्ले करते हो, या फिर आपके मोबाइल में कोई कॉल आता है जब रिंगटोन बजता है। इस प्रॉब्लम में क्या होता है, आपके मोबाइल के जो स्पीकर है, स्पीकर से आपको आवाज़ जो सुनाई देगा वो क्रैकिंग साउंड होगा, फटा हुआ आवाज़ सुनाई देगा आपको। तो इस प्रॉब्लम का सलूशन क्या है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले तो आपके मोबाइल में जो ये प्रॉब्लम आ रहा है तो फ़ोन में कोई वाटर डैमेज तो नहीं है, आपको कंफर्म कर लेना है। अगर वाटर डैमेज होगा, अगर आपके हेडफोन जैक में अगर पानी गया हुआ है, आपके हेडफोन जैक में अगर शॉर्टिंग होगा, चार्जिंग जैक में अगर पानी चला गया है, तो मेन सर्किट में स्पीकर का जो लाइन है अगर उसमें शॉर्टिंग होगा, आपके जो स्पीकर के आईसी लगे हुए हैं और आपके पावर आईसी से भी हो सकता है, आप बाहर से आपको कंफर्म कर लेना है मोबाइल जो है वाटर डैमेज तो नहीं है। अगर वाटर डैमेज होगा तो इसमें पानी जाने की वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। तो अगर आईसी से भी प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपका मोबाइल अगर वाटर डैमेज भी नहीं है, तब भी ये प्रॉब्लम हो रहा है, हेडफोन जैक में जितने भी कनेक्शन लाइनिंग है उन सभी को आपको क्लीन कर लेना है। चार्जिंग जैक के लाइन को आपको चेक करना है, वॉश कर लेना है। जितने भी कनेक्शन लगे हुए हैं मेन बोर्ड के साथ उन सबको आप रिसोल्व कर देना है। उसके बाद आपके स्पीकर के लाइन को आप ट्रेस करिए, स्पीकर का जो मेन बोर्ड कनेक्शन है उसमें आप चेक करिए, उसमें प्लस माइनस दोनों तरफ से रीडिंग बराबर आना चाहिए। कहीं से भी अगर बीफ की साउंड आ रहा है तो मल्टीमीटर को आप बजर की रेंज में रख के चेक करना है। ये आपके मेन बोर्ड का जो स्पीकर कनेक्शन है उसको आप देखना है कि उसमें कोई शॉर्टिंग तो नहीं है। अगर शॉर्टिंग होगा तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है आपके साथ। इस केस में आपको आपका स्पीकर जो है बिल्कुल ठीक मिलेगा, स्पीकर ओके मिलेगा, लेकिन अंदर से वो ख़राब हो चुका होता है। या तो स्पीकर ओके कंडीशन में होता है, लेकिन आपके मदरबोर्ड में अगर मेन बोर्ड में शॉर्टिंग होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम होता है। तो आपको शॉर्टिंग फाइंड करना है, ट्रेसिंग करके देखना है कि आपके स्पीकर के लाइन में कोई कंपोनेंट शॉर्ट तो नहीं है, या फिर लाइनिंग में अगर आईसी में शॉर्ट तो नहीं है, रिंगर आईसी में और आईसी में शॉर्ट होने की वजह से भी ये हो सकता है। तो आपको कंफर्म कर लेना है सबसे पहले शॉर्टिंग तो नहीं है लाइन में। अगर हुआ तो ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट स्टेप में आप देखिए आपका जो स्पीकर है, स्पीकर को चेक करिए। आप जो सॉन्ग गाना बजता है अगर उसमें अगर क्रैकिंग साउंड आ रहा है तो उसमें अगर स्पीकर ख़राब हुआ है, स्पीकर में अगर एक क्रैकिंग साउंड आ गया तो आपका जो है थोड़ा कहीं ना कहीं आपको क्रैकिंग साउंड जो है आपको मिलता ही रहेगा। क्रैकिंग साउंड का जो प्रॉब्लम है ये ओरिजिनल स्पीकर से ही ठीक होता है। ओरिजिनल स्पीकर अगर आप लगाओगे तभी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा, नहीं तो नहीं होगा आपका। और उसके बाद आपका जो अगर स्पीकर भी आपने बदल के देख लिया, स्पीकर भी आपने चेंज करके देख लिया, ट्रेसिंग भी करके देख लिया, आपने वॉश भी करके देख लिया मोबाइल को, और हेडफोन जैक को फिर से हेडफोन जैक के कनेक्टर को आपने रिसोल्व भी करके देख लिया, और फिर भी ये प्रॉब्लम बना रहता है, तो आपके
मोबाइल के जो रिंगर आईसी है उससे ये प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर पावर आईसी से प्रॉब्लम हो सकता है 100%। आईसी को आप देखना है, आईसी को आप एक बार रिवॉल्व करके देखना है। आईसी के अंदर अगर वो शॉर्ट हो गया है तब भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। अगर रिंगर आईसी के बोल शॉर्ट हो गए हैं तब भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपके आईसी डैमेज हो चुका है या फिर ख़राब हो चुका है तब भी ये प्रॉब्लम होता है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह के टेक से रिलेटेड वीडियोस में बनाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।